কংগ্রেসের বিধায়ক ইমরান প্রতাপগিরির ডাকে বিহারের ভোট প্রচারে এলেন স্টার ক্যাম্পেইনার সোহেব রংরেজ গুজরাটের জাতীয় কংগ্রেসের রাজ্য মাইনরিটি সাধারণ সম্পাদক আজ বাগডোগরা এয়ারপোর্ট থেকে নেমে বিহারে যাওয়ার আগে ইসলামপুরের শ্রীকৃষ্ণপুর এলাকার একটি হোটেলে ইসলামপুরের কংগ্রেস নেতৃত্বের সঙ্গে বইনিটি ডিপার্টমেন্ট यहाँ पर पूरे अच्छे से काम कर रही है और उसी इमरान प्रतापगढ़ी जी के निर्देश अनुसार मैं यहाँ पर अपनी विधानसभा में काम करने के लिए उपस्थित हुआ हूँ और यहाँ पर अपने जिलोजान से यहाँ पर अपने काम करके और इंडिया गठबंधन की सरकार इन बनेगी और उस पर बाखूबी उस पर काम किया जाएगा और इमरान प्रतापगढ़ी जोरों शोरों से अपनी मेहनत से अपने काम को अंजाम दे रहे हैं आप जिस इलाके में कैंपेनिंग करने जा रहे हैं सीमांचल का इलाका जहां पर देखा गया था पिछली विधानसभा चुनाव में एक एम का घर के तौर पे काफ़ी सारे ऐसे सीट हैं जहां पर एम जो जीती थी जिसके कारण से एक तरह से कह सकते हैं भारतीय जनता पार्टी मतलब एन का जो है सरकार बना था इस बार उस चुनौती को किस तरह देख पा रहे हैं किस तरह से आप लोग जो एम का जो घर जाना जाता है सीमांचल इलाका उसको तोड़ेंगे अभी लोग कांग्रेस की तरफ डाइवर्ट हो गए हैं और एम एम का वो तो उस वक्त की बात नहीं कर सकते लेकिन फिलहाल जो मौजूदा हालात हैं वो कांग्रेस की तरफ इंडिया गठबंधन की तरफ लोगों का मीजान बना हुआ है और वो अच्छे से उसमें कांग्रेस पार्टी में और इंडिया गठबंधन को वोट डालने जा रहे हैं क्योंकि पहले जितने भी लोग रहे उसमें कोई उन्होंने काम देखा नहीं है जो बेहाल बिहार की जनता रही है उसको बहुत निराश है उस तरीके से यहाँ पे जो लोग भूखमरी और जिस तरीके से लोग यहाँ पे पलायन करके जा रहे हैं वो सब देखते हुए इंडिया गठबंधन की सरकार आने वाली है और तेजस्वी जी हैं जो मुख्यमंत्री आगे चल के बनेंगे किन किन मुद्दों को सामने रखकर जो है यह जो आने वाला विधानसभा चुनाव है उसमें आप लोग किन किन मुद्दों को सामने रख रहे हैं मुद्दे तो आप देख ही रहे हैं सबसे बड़ा तो मुद्दा जो राहुल जी ने यहाँ पर उजागर किया वो तो वोट चोरी का था किस तरीके से सरकार बनाई यहाँ पर वो तो आप ही लोगों ने देखा और वो प्रैक्टिकल दिखाया कोई इस तरह ये कोई ऊपर से बात नहीं थी कि उन्होंने यही कहा हो कि बस वोट चोरी उन्होंने तो प्रैक्टिकल दिखाया सबूत के साथ दिखाया कैसे वोट चोरी किया और लोग यहाँ से कितने बेरोज़गार हैं वो आप देखिए बिहार के अंदर लोग सही से खेती नहीं कर पा रहे हैं लोग सही से उनके पास खाने पीने की सुविधाएं नहीं हैं लोग यहाँ पे शिक्षा के नाम पर ज़ीरो हैं जो यहाँ पर सरकारी स्कूल थे वो सारे बंद कर दिए गए सारे प्राइवेट स्कूल लागू कर दिए गए आप देखिए कैसे यहाँ पे लोगों का बच्चों का पढ़ना बेहाल हो गया है लोग यहाँ से दूसरी जगह काम करने जाने के लिए मजबूर हैं आप सिर्फ ट्रेनें लगा रहे हैं बारह सौ ट्रेने तेरह सौ ट्रेन मतलब बिहार का आदमी बिहार में नहीं रहेगा दूसरी जगह जाके काम करेगा ये आपने तो सारी चीज़ें आगे अपनी सरकार में लागू की ये नहीं होने देंगे और इंडिया गठबंधन की सरकार आगे बनेगी और ये सब रोका जाएगा और लोगों को यहाँ पर अच्छे से अच्छा रोजगार में दिया जाएगा आप तेजस्वी तेजस्वी का जो नौकरी देने का जो दवा है जो दो लाख पचहत्तर करोड़ कैसा ऐसा उन्होंने आंकड़ा बताया है तो इसको लेकर विपक्ष बहुत तो चर्चा में है तो विपक्ष बोल रहा है कि कैसे ये पूरा करेगा ये नौकरी करेगा भाई मैं इंडिया गठबंधन गड़्वन, की सरकार को आप पहले देखिए कि कर्नाटक के अंदर किस तरीके से जो वादे किए गए मैनुफेस्टो में वो सारे पूरे हुए फिर उसके बाद तेलंगाना में जो वादे किए गए वो पूरे हैं इसी तरीके से इंडिया गठबंधन ने जो अपना मैनिफेस्टो बनाया है और जो तेजस्वी जी ने बताया है वो उसको पूरा किया जाएगा वो आप देखिए सरकार बनने के बाद कैसे होता है वो आप आपको दिखेगा आप गुजरात से जो हो मैं तो अपनी आँखों से देख रहा हूँ गुजरात के अंदर सिर्फ गुजरात मॉडल बोल के लोगों को बेवकूफ़ बनाया गया वहाँ पर लोग के सिर्फ जो शहर हैं वही आबाद के अब गांव की हालत देखिए अभी बारिश के अंदर किस तरीके से किसान परेशान है वहाँ पर सारी खेती ख़राब हो गई है और उधर वो सरकार कुछ भी आगे आ नहीं रही कि उनको किसानों को मदद दी जाए कि किस तरीके की सरकार वहाँ चल रही है वो हम देख रहे हैं और लोग कितना परेशान है और लोग सही से अपना रोजगार भी नहीं चला पा रहे हैं वहाँ पर आप देखिए पहले ये तो सब कही सुनी वाली बातें हैं जब आप प्रैक्टिकल होकर वहाँ पर देखेंगे तो आपको दिखेगा कि गुजरात मॉडल क्या है और असली नरेंद्र मोदी जी का असली मॉडल क्या है शुक्रिया उन्हें से दिखाने बिहार बिहारे जो इलेक्शन आसे इलेक्शन का अपना जाने जे राहुल गांधी जी बिहारे जखने पा रखे গোটা বিহার একেবারে টলমল করেছে রাহুল গান্ধী পাগলা সব রাহুল গান্ধীর পিছনে দৌড়াচ্ছে এইবারকার আপনারা জানেন যে বিহারের নীতিশ সরকার নীতিশের সরকার এমনভাবে বিহারের লোকের উপর বিরোধ করেছে অন্যায় করেছে যে সমস্ত লোক এখন এন এর বিরুদ্ধে কংগ্রেসের দিকে অগ্রসর হচ্ছে মানে মহাজোটের দিকে তারা এগিয়ে যাচ্ছে এবার আপনারা জানবেন যে প্রত্যেক জায়গায় কংগ্রেসের রেজাল্ট ভালো হবে মহা আমাদের যে বিহারে লাগু হয়েছে সেটাতে পুরা তরাসে সরকার গঠন করবে এটা আমাদের দীর্ঘ বিশ্বাস আছে তার প্রচারে তিনি এসছেন আজকে সৈয়ব রংজিজি আমরা তাকে আজকে এখানে একটা সাধারণ একটা সম্মাননা দিলাম হ্যাঁ এখান থেকে তিনি আবার চলে যাবেন কিশোরগঞ্জে বা বিহারে বা ইউপিতে যেখানে ভোট হোক কংগ্রেস একটা রাজ্যে সীমিত দল নয় সারা ওয়েস্ট ওয়েস্টবেঙ্গলে শুধু না সারা ইন্ডিয়াতে সর্বভারতীয় দল কংগ্রেস কংগ্রেসের স্টার প্রচারক স্টার ক্যাম্পেনাররা কংগ্রেস যেখানে যেখানে বিধানসভা ইলেকশনে দাঁড়ায় বা ওখানকার ক্যান্ডিডেটের জন্য ওখানে ক্যাম্পেনিং করার জন্য কংগ্রেসে রাহুল গান্ধী মল্লিকার্জুন খার্গে সোনিয়া গান্ধী আর আমাদের ভিসি ভেনুগোপাল কেসি ভেনুগোপাল ওদের লিডারশিপে সবাই সবা সবাই যে কোনো লিডার হোক বিহারে আসছে আজকে ইমরান প্রতাপগির নির্দেশে আপনার সোহেব রংরেজ যিনি স্টেটের মাইনরিটির সেক্রেটারি আছে গুজরাট থেকে উনি অনেক ভালো সংগঠক যুব নেতা আছে আমরা চাচ্ছি আগামী দিন যুবদের যুবরাই আগামী দিন দেশের ভবিষ্য হোক বিহারের ভবিষ্য হোক নীতিশ কুমারের বয়স হয়ে গেছে নীতিশ কুমারকে এখন রিটায়ারমেন্ট নেওয়া উচিত এখন তেজস্বী ইয়ং ছেলে আছে ইয়ংরাই বুঝতে পারবে ভারতবর্ষে এখন কি অবস্থা আছে এখন আমাদের কাছে রোজগার নাই আমাদের কাছে শিল্প নাই বাণিজ্য নাই কিছু নাই তাই জন্য বাংলার বাংলাতে যেভাবে দেখতেছি আমরা কে এই একটা সরকার আছে যে শিল্প দিতে পারছে না বাণিজ্য দিতে পারছে না চাকরি দিতে পারছে না আর যেগুলা চাকরি দিচ্ছে ওগুলো চাকরি চুরি হয়ে যাচ্ছে আজকে ছেলে পেলে সবগুলা দিল্লি বম্বে কেরালা যাচ্ছে হারিয়ানা যাচ্ছে ওখানে বাঙালি বলে ওদের উপর অত্যাচার হচ্ছে তাই জন্য আমি বলি কে আগামী দিন যুবদেরকে সামনে আসতে হবে যুবদের দিয়ে আগামী দিন রাজনীতি করতে হবে আর বাংলাকে পরিবর্তন করতে হবে বিহারকে আগামী দিনে যেভাবে হোক বিহার আগামী দিনেও পরিবর্তন হবে কতটা আশাবাদী হান্ড্রেড পার্সেন্ট ঘুঘু বারবার ধান খায় না ভাই হিন্দু মুসলমান শ্মশান কবিস্তান এই সব নিয়ে রাজনীতি আর হবে না মানুষ পেটে রোজগার চায় মানুষ রোজগার চায় কতদিন বাবরি মসজিদ রাম মন্দির তিনশো সত্তর তিন তালাক ত্রিপুল তালাক এই ছাড়া বিজেপির কাছে কোনো গল্প নাই কেন আমাদের চাকরি লাগবে সেন্ট্রালে কয়টা সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টে চাকরি ছাড়েছে মোদিজি বলছিলো কে দশ লক্ষ চাকরি দেবো দশ লক্ষ আমি টাকা দেবো এক কোটি চাকরি দেব গ্যাসের দাম ফ্রি করে দেবো কিছু কিছু দেয়নি আজ পর্যন্ত শুধু একটাই কথা মুসলমান মুসলমান হিন্দু হিন্দু আরে হিন্দু মুসলমান আমরা সদে আছি তো নানা ভাষা নানা মত নানা পরিধান বিভিন্ন মাঝে আছে মহান মিলন আমরা আছি এটা তো মিনি মিনি হিন্দুস্তান আমাদের এটা এখানে তো হিন্দুও আছে মুসলমানও আছে এখানে সব আছে পরিচয় যদি দেখতে হয় হিন্দু আর মুসলমানের তো ইসলামপুরে আসতে হবে ইসলামপুরে আমাদের দুর্গা পূজাও করি দিওয়ালিও করি আমরা ঈদও করি মহরমও করি আমরা কুরবানিও করি বকৃতও করি আমরা